A few moments later. हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं, मैं आपका प्यारा मिस्टर बंटी व्लॉग। आप तो मुझे नहीं जानते, मैं एक नया व्लॉगर हूँ। ये व्लॉग एंड तक ज़रूर देखना, अगर देखोगे तो मुझे जान लोगे। तो गाइस, ये फ़कीर आया था, ये है ना, ये बेच रहा था, सेल कर रहा था। मैंने पूछा ये कितने की दे रहा है। मुझे फ़कीर ने बोला ये 200 रुपये की दे रहा हूँ, लेकिन आप है ना जितना देना है दे दो। मैंने बोला ना फ़कीर, तेरी रोज़ी है मुझे पता। फ़कीर ने 200 बोला, मैंने बोला मैं छोकरी चोरी हूँ जो लूँगा। फ़कीर ने बोला ठीक है, नहीं लेनी है तो मैं जा रहा हूँ। और इसलिए मैं आपको अपना हाल दिखा रहा हूँ। अरे काया जो वेलो अभी काया 80 किलो उतर रहा है। वेलो काया यहाँ पे ही मुझे घर बैठे हाल मिल जाता है, क्योंकि अच्छे रेट में ही मिल जाता है। और सामने टेक्नोलॉजी आई है, ये देखो, साइकिल को बाइक में कन्वर्ट कर दिया है इस भाई साहब ने। इस बाइक की टेक्नोलॉजी देखो। हमारी कॉलोनी का ये बच्चा है, बहुत अक्लमंद इंसान है, कितना इसको सजाया है। और मेरे व्लॉग में साथ में जुड़े रहो, एंड में मिलते हैं। चलो मैं आपको एक एक बात रियल लाइफ की बताता हूँ। और फाइनली ये आप खुद चेक कर लो, आपको ये अच्छी लग रही है कि नहीं। आप कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे तो मना बच्चों के खेलने के हिसाब से बहुत अच्छी लग रही है, अनकम्फर्टेबल। तो इसी देर में थोड़ी फ़नी मूड बना इस बच्चे से फ़नी मूड करने के बाद। और मैंने सोचा अभी दोपहर का भी टाइम हो गया है, सुबह सुबह नहीं है, अभी व्लॉग बनाता हूँ। इसलिए तो हमारे मोहल्ले के है ना जो कस्टमर, वो नाराज़ हो जाते। तो गाइस, मैं ना अभी घर पे आया हूँ अपने, और मैं चश्मा वगैरह लगाऊंगा। और मुझे जाना है, मार्केट जाना है। कुछ चिप्स वगैरह ख़त्म हो चुकी है, वो भी मैं लूँगा। आखिर में वो आपको भी दिखाऊंगा। प्यारे गाइस, व्लॉग एंड तक ज़रूर देखना, और मैं कैसा लग रहा हूँ कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये मेरा फॉर्च्यूनर मैंने आपको दिखाया, और इसको निकाल। उम्मीद करता हूँ मैं आपको मेरा फेस अच्छा तो नहीं लगा होगा, लेकिन मैं वादा करता हूँ मैं आस्ता आस्ता आपको है ना शिकायत का मौका नहीं दूँ। मेरे व्लॉग में कोई भी फॉल्ट है, कोई भी मिस्टेक है, आप मुझे ज़रूर बताना। तो मेरे व्लॉग में साथ जुड़े रहो, मैं आपको है ना आगे के अच्छा अच्छा मंजर और खूबसूरत नज़ारा आपको दिखा रहा हूँ। तो ये मेरी फॉर्च्यूनर है। अभी मैं इसको स्टार्ट कर रहा था, ये मेरे से ना स्टार्ट नहीं हो रहा था। इसको स्टार्ट किया मगर स्टार्ट नहीं हो रही थी। जैसे स्टार्ट हुई हम आगे निकले। हमारे एक के हाथ से मोबाइल ही नहीं जल रही थी, फिर भी हमने इसको जोरों से रखा आगे। तो इसी देर में आप मुझे ही देख लो, मुझे चश्मा कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना। जैसे कि आप तो मुझे नहीं जानते, मैं आपका प्यारा मिस्टर बंटी व्लॉग। मैं कोशिश फुल करता हूँ कि अच्छे अच्छे व्लॉग अपलोड करूँ, ताकि आप भी देखो, आपकी दिल खुश हो जाए। मुझे इतना टैलेंट नहीं है, और मैं ज़हनदार इतना नहीं हूँ, लेकिन आप सपोर्ट करो प्लीज़। इसी दर में हम पहुँच गए हैं सखर बाईपास पर, जो सीधा आ जाता है सखर की साइड। और जो गाड़ियाँ जा रही है इस तरफ कराची की तरफ जाता है, जो सिंध की मशहूर दिल है। आपको पता तो ज़रूर है, लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। इसलिए आप यह खूबसूरत मंजर एंजॉय कर लो, और मेरे साथ व्लॉग में जुड़े रहो। आगे की मंजर दिखाता हूँ। और गाइस, ये मेरा व्लॉग
आगे आगे और थोड़ा दूर दुकान। हम अभी पहुंच गए जमशेदपुर वाला रोड है ना, उस पर पहुंच गए। तो जल्दी रहो मेरे साथ। दोस्तों मेरे पास कितने टेक्नोलॉजी, मेरी गाड़ी का दिमाग नहीं है फिर भी चल रही है। तो कैसा लगा मेरा मजाक? फाइनली गाइस हम पहुंच गए मार्केट में और हमारी फॉर्च्यूनर को भी प्यास लगी। हमने सोचा तो अपनी फॉर्च्यूनर को प्यास बुझ जाए, इसलिए मैंने थोड़ा इसका पेट चेक किया तो पेट इसका थोड़ा खाली था, लेकिन कुछ और पानी पड़ा था पेट में अंदर। फिर भी मैंने सोचा इसको डालने पानी तो आगे हमारा साथ ही देगी। पानी पिलाएंगे तो हमारे साथ भी चलेगी, वरना नहीं चलेगी। फिर ये मुझसे नाराज़ हो चुकी। नाराज़ क्यों हुई उसका रीज़न ये, इसने बोला मुझे ना 2000 का पानी पिलाओ। मैंने बोला ना भाई ऐसा ना कर, मेरे पास पड़ा ही 100 रुपया है, तो फिर तुम्हारे को जो 2000 का पानी पिलाऊं तो और सामान कहाँ से लूँगा। फिर इसने बोला ठीक है मैं आपको बताती हूँ कैसे मुझे चलाती हूँ। दोस्तों हमने पैसे दिए थे उसको, पेट्रोल पंप वाले को, उसने मुझे ना ये वापस दिया है, ये 500 रुपया वापसी दिया है। उसने बोला ये नहीं चलेगा,
उसने बोला भाई क्यों नहीं चलेगा, उसने बोला यार ये ना शदीद ज़ख्मी हो चुका है। हमने बोला कोई मसला नहीं। तो अभी दोस्तों हम पहुंच चुके हैं मार्केट में और आपको दिखाएंगे किसी दुकान से मैं सामान ले रहा हूँ। इस भाई का ये दुकान है टावर मार्केट में और इस दुकान पे हर चिप्स आपको मिलेगी, दाल, छालियाँ वो किसको बोलते हैं, सुपारी को बोलते हैं, जो पेप्सी, राजपूत इलायची, जो भी सुपारी, हर सुपारी यहाँ पे आपको मिलेगी। और भाई इतना नेक इंसान है और इतना अच्छा इंसान है ना, कस्टमर के साथ हंसकर पेश आता है और कस्टमर की इतनी इज्जत करता है। चाय वगैरह पहले पूछता है, फिर है ना अपनी रोज़ी के बारे में पूछता है, तो भाई क्या लोगे। तो सबसे पहले हर इंसान है ना इज्जत का भूखा होता है और किसी चीज़ का भूखा नहीं होता। तो हमें माल ले रहा हूँ, बाकी रेट में बेफिक्र हो जाए तो पूरी मार्केट की जवाबदारी है। अच्छा रेट देता है इसलिए मैं इनसे लेता हूँ। और जो आप बिलाल भाई से मिलो, ये आलू कंपनी का फोटो भाई है, ये ना उसमें आलू चिप्स में नमक कम डालता है, माल अच्छा बनाता है ना, इसको शिकायत की फ्रेश माल। और भाई ने बोला तो आज के बाद में हम नहीं, हाँ भाई कुछ आपके अपने माल में हर मसाले में अच्छी क्वालिटी बनाकर इसलिए जो भी कस्टमर खाएगा और क्या, तो दिल और क्या डाल दिया पहचान लेगा। तो ये काली मिर्च वगैरह कुछ भी नहीं डालते, मसाला जो होता है वो मिक्स। हमने बोला भाई ऐसा नाम अपना माल फ्रेश बना के भाई, तो इंशाल्लाह एक दिन आपका ही नाम होगा। हर बंदा बोलेगा बिलाल भाई आलू चिप्स दे दो। इससे तो इस बिलाल भाई से भी दुआ सलाम की। बिलाल भाई ने बोला भाई अच्छा मेडिकल भाई, इसलिए भाई का माल भाई हो कि हमने तुम्हारे को ऐड किया है। और भाई ने मुझसे पूछा तो आपकी आईडी का नाम क्या है, मैंने दुकान माशाल्लाह देखो इतनी माशाल्लाह हुई है, अल्लाह इसको गंज दे HYD। और यहाँ पे मैंने डेली व्लॉगिंग करता हूँ मिलेगा और जो भी है पूरी मार्केट से दिखाता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ ये मेरा वीडियो लोग पसंद नहीं आया होगा, लेकिन मैं वादा करता हूँ आज से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में आपको व्लॉग बना कर दे दूँ, तो अपलोड कर लूँ ताकि वो आपको अच्छा लगा और बोरिंग ना महसूस हो। तो इसी दुकान पे आया, इसी दुकान से हर झाड़ू मिलता है। मैंने भाई से मालूम किया जो मेरे हाथ में झाड़ू है ना वो 400 ग्राम है और दूसरी भाई दिखा रहा था वो 500 ग्राम। हमने मान लिया फिर आ गए उसी दुकान पे जहाँ भी चिप्स वगैरह दी थी, चिप्स वगैरह पैक किए और अपने बाइक पर रखा, सारा सामान रखा आगे अल्लाह का नाम लेके और निकल गया। इसी देर में हम पहुंच गए अपने शॉप पर। अल्लाह का नाम लेकर थोड़ा सा मैं गिर गया था, चोट वगैरह लगा, फिर वो आगे आपको दिखाते हैं। तो क्या मुझे ना थोड़ा सा खबर, मेरी टांग में थोड़ी सी मोच आ गई थी, लेकिन अल्लाह के शुक्र मुझे बचा फिर अल्लाह पाक ने। वो आप पहले गाड़ी से ये हमारी गाड़ी बनी खड़ी, ये गाड़ी का जो पक्का है ना और है ना आज टूट गया, गाड़ी का खैर से बचा हो गया और मेरे को थोड़ा सा चोट लगा बस। तो गाइस खुदा हाफिज़।